Zakaria, can you see the question on the screen? That is question number 19. Yes, sir. Okay. Now I'm going to solve question number 19. Not solve, just to let you understand, ke janab, what he is asking for the question. Okay? Can you read the question? During a test flight, an aircraft flies from Sandyland. During a test flight, an aircraft flies from Sandyland to White City and back to Sandyland. Matlab, we are discussing a journey starting from Sandyland to White City and then returning back from White City to Sandyland. Okay? The distance between Sandyland and White City is 450 kilometers. The distance between these two cities is 450 kilometers, and the total time taken is basically telling us that the time taken from Sandyland to White House, then returning from White City to Sandyland is 5 hours 30 minutes. So can I write here like this, Zakaria, ke janab, time taken from Sandyland to White City plus time taken from White City to Sandyland equals to 5 hours 30 minutes, matlab 5.5 hours. Can you write it like this? Yes, sir. Aage badho. Ab iska matlab sabse pehli cheez, what we need to find? We need to find time taken from Sandyland to White City. Matlab mujhe iski equation banani hai. Ab yahan par ek minute ke liye ruk jao. डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है? डिस्टेंस बराबर होता है बेटा, डिस्टेंस इक्वल्स टू टाइम, डिस्टेंस इक्वल्स टू वेलोसिटी इनटू टाइम. वेलोसिटी इनटू टाइम, ये होता है डिस्टेंस का फॉर्मूला. ठीक है. अब इफ आई आस्क यू टू फाइंड द फॉर्म, इफ आई आस्क यू टू प्रिपेयर अ फॉर्मूला फॉर टाइम, क्या करोगे इसके साथ? मैं तुमसे कह रहा हूँ कि टाइम की वैल्यू मालूम करनी है मुझे. हाउ कैन बी अरेंज दिस फॉर्मूला? दिस फॉर्मूला कैन बी रिटन एज टाइम इक्वल्स टू वेलोसिटी अपॉन डिस्टेंस. हाँ, गलत, उल्टा कह दिया. डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी. डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी. ये बात समझ में आ गई. इट मीन्स if I need to find the time for the journey either from Sandyland to White City or from White City to Sandyland, I have to use this formula, that is distance upon velocity. Now, time taken from Sandyland, Sandyland to White City equals to distance upon time. Okay, and what is the distance between Sandyland to White City? What is the distance between Sandyland to White City? That is 450 kilometers. So I can write here like this, 450 kilometers. But what is the speed? आगे बढ़ते हैं हम सवाल की तरफ. Given that there is a constant wind blowing from Sandyland to White City. मतलब when you are moving from Sandyland to White City, there is a constant speed, constant air is blowing, जो के चल रही है Sandyland से White City की तरफ, और आप भी जा रहे हैं Sandyland से White City की तरफ, and the speed of the aircraft is in still air is 165. जो speed है मेरे पास aircraft की, that is 165. लेकिन अब जरा यहाँ और से देखो, 165 तो उस aircraft की अपनी speed है. फिर आप ही उसी डायरेक्शन में मूव कर रहे हो जिस डायरेक्शन में हवा चल रही है. इसका मतलब एयरक्राफ्ट की स्पीड के अंदर एयर की स्पीड भी ऐड होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? सर, होनी चाहिए. पता है ना, क्योंकि ये कॉमन फिनोमेना है, कॉमन फिजिक्स है, कि जब भी आप बॉल को एयर की डायरेक्शन में थ्रो करते हो तो वो और तेजी के साथ जाती है. एयर के अपोजिट डायरेक्शन में थ्रो करते हो तो अपोजिट मतलब उसकी स्पीड थोड़ी सी स्लो हो जाती है. तो उन्होंने हमें यहाँ पर एक हिंट दे दी, लेट द स्पीड ऑफ द होल विंड बी एक्स किलोमीटर. इसका मतलब एयरक्राफ्ट के अंदर एक्स किलोमीटर स्पीड और ऐड हो रही है, जो कि एयर की स्पीड है. ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? यस सर. सही है. यूसुफ और उमर शराफत, आप लोग लेट हो गए,
लेकिन चलिए मैं फिर भी आप लोगों को बता देता हूँ बेटा, हम डिस्कस कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 19, बिकॉज आई हैव आस्क्ड यू टू सेलेक्ट द क्वेश्चंस व्हिच यू सीम्स डिफिकल्ट। अब आप लोगों ने पता नहीं वो क्वेश्चंस ढूंढे हैं या नहीं ढूंढे, लेकिन क्योंकि मैंने सोचा था कि मैं एक दो सवाल और करवा दूंगा, तो अभी मैं वो सवाल करवा रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर 19। देखो अब जरा क्वेश्चंस को पहले गौर से पढ़े ना, फिर जो पूछूं उसका जवाब देना। ड्यूरिंग अ टेस्ट फ्लाइट, एक टेस्ट फ्लाइट है, एन एयरक्राफ्ट फ्लाइज फ्रॉम सैंडीलैंड टू व्हाइट सिटी। एक एयरक्राफ्ट सैंडीलैंड से उठकर व्हाइट सिटी जा रहे और फिर व्हाइट सिटी से वापस सैंडीलैंड आ रहे, मतलब इट इज अ टू वे मूवमेंट, सैंडीलैंड टू व्हाइट सिटी, देन रिटर्निंग बैक फ्रॉम व्हाइट सिटी टू सैंडीलैंड। इन दोनों सिटीज के बीच में जो डिस्टेंस है दैट इज 450 किलोमीटर, मतलब सैंडीलैंड से व्हाइट सिटी का डिस्टेंस 450 किलोमीटर, तो लाजमी तौर पर व्हाइट सिटी से सैंडीलैंड का डिस्टेंस भी 450 किलोमीटर के बराबर होगा। एंड द टोटल टाइम टेकन फॉर द होल जर्नी, आने और जाने में जो टोटल टाइम लगा दैट इज 5 hours 30 minutes। सो वी कैन राइट इट लाइक के जनाब, टाइम टेकन फ्रॉम सैंडीलैंड टू व्हाइट सिटी प्लस टाइम टेकन फ्रॉम व्हाइट सिटी टू सैंडीलैंड इक्वल्स टू 5.5 hours। यहां तक कोई मसला यूसुफ या उमर? आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद मुझे इसका मतलब टाइम के लिए इक्वेशन बनानी है, क्यों? क्योंकि मेरे पास यहाँ टाइम गिवन है, और टाइम के लिए इक्वेशन बनाने का मतलब क्या हुआ, मुझे टाइम के लिए फॉर्मूला बनाना पड़ेगा। एंड वी नो दैट डिस्टेंस का फॉर्मूला वो होता है वेलोसिटी मल्टीप्लाई बाय टाइम। ये बात तो सब जानते हैं, शायद हमने कुछ दिन पहले भी डिस्कस किया था कि वेलोसिटी बराबर होती है डिस्टेंस अपॉन टाइम के, और डिस्टेंस बराबर होता है वेलोसिटी मल्टीप्लाई बाय टाइम के। एंड इफ आई आस्क यू टू फाइंड एन एक्सप्रेशन फॉर टाइम, आपने टाइम को सब्जेक्ट बनाना है, तो वेलोसिटी डेफिनेटली यहां मल्टीप्लाई हो रही है, वहां जाकर डिवाइड हो जाएगी, इक्वेशन क्या बन गई, टाइम इक्वल्स टू डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी। यहां तक कोई मसला यूसुफ, उमर, शराफत? जहां तक कोई मसला है तो बताओ सबसे पहले, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे बढ़ते हैं। अब टाइम टेकन फ्रॉम सैंडीलैंड टू व्हाइट सिटी, इसका फॉर्मूला है डिस्टेंस अपॉन टाइम, सो वी नो दैट द डिस्टेंस बिटवीन सैंडीलैंड टू व्हाइट सिटी इज 450, मैंने 450 लिख दिया यहां पर, ठीक है। अब स्पीड की वैल्यू कितनी है जरा देख लेते हैं, यहां पर वेलोसिटी आएगा, यहां पर टाइम नहीं आएगा, दिस इज वेलोसिटी, वेलोसिटी कितनी है जरा देखते हैं। गिवन दैट देयर इज अ कांस्टेंट विंड ब्लोइंग फ्रॉम सैंडीलैंड टू व्हाइट सिटी and that the speed of the aircraft in still air is 165 km, तो ये बात तो मुझे पता चल गई कि जिस aircraft की हम बात कर रहे हैं, this aircraft is moving with the speed of 165 km/h, ये बात समझ में आई सबसे पहले तो। उमर, तलहा, यूसुफ, जकरिया, तलहा लेट आओगे तो बेटा फिर तो यही होगा, मतलब constantly लेट आ रहे हो तुम तो क्लास में, कहाँ थे इतनी देर से? सर वो कनेक्ट करने में देर हो गई। ठीक है बेटा, हम लोग डिस्कस कर रहे हैं बेसिकली क्वेश्चन नंबर 19 को। क्वेश्चन नंबर 19 में हम लोगों ने एक्सप्रेशन बनानी है, और एक्सप्रेशन क्या है कि जनाब टोटल टाइम हम लोगों ने डिस्कस करना है एक शहर से दूसरे शहर में जाने का, फिर दूसरे शहर से वापस पहले शहर में आने का, और जो टोटल टाइम टेकन है दैट इज 5.5 hours, क्योंकि 5 hours 30 minutes बराबर होते हैं 5.5 hours के। फिर हम आगे बढ़ते हैं, अब मुझे टाइम के लिए इक्वेशन बनानी है, मुझे पता है वेलोसिटी बराबर होती है डिस्टेंस अपॉन टाइम के, और टाइम बराबर हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी के, फॉर्मूला तो ड्राइव कर सकते हो ना, तो टाइम बराबर हो गया डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी के। तो बेसिकली मुझे एक टाइम की इक्वेशन बनानी है फ्रॉम सैंडीलैंड टू व्हाइट सिटी, और एक टाइम की इक्वेशन बनानी है फ्रॉम व्हाइट सिटी टू सैंडीलैंड। यहां तक कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ था ना? जी सर। ठीक है, जब मैं दोनों को ऐड करूंगा तो टोटल टाइम टेकन वुड बी 5.5 hours। तो मैं सबसे पहले सैंडीलैंड से व्हाइट सिटी की बात कर रहा हूं, सैंडीलैंड से व्हाइट सिटी का डिस्टेंस है 450 किलोमीटर, तो इसका मतलब मैं क्या कर सकता हूं, डिस्टेंस की जगह 450 लिख सकता हूं, सही है, मैंने डिस्टेंस की जगह 450 लिख दिया, ठीक है। उसके बाद जिस एयरक्राफ्ट में बैठा हूं उस एयरक्राफ्ट की स्पीड है 165 किलोमीटर/h, तो मैंने यहां पर वेलोसिटी ऑफ स्पीड भी, वेलोसिटी ऑफ एयरक्राफ्ट भी लिख दी, दैट इज 165 किलोमीटर/h। यहां तक कोई मसला था? नो सर। बेटा दिस इज द लास्ट टाइम व्हेन आई एम अलाउड, जबकि मैं आपको अलाउ कर रहा हूं क्योंकि 11:24 हो रहा है, बस कल से 5 मिनट के बाद कोई एंटर नहीं, इनफ इज इनफ। नौफल कहां थे इतनी देर से? खैर अब एक बात जरा मुझे बताना बेटा, अगर तुम क्रिकेट खेल रहे हो,
और तुमने एक शॉट मारा और शॉट हवा की डायरेक्शन में जा रहा है, मतलब जिस डायरेक्शन में हवा जा रही है उसी डायरेक्शन में बॉल भी जा रही है, तो बॉल की स्पीड बढ़ जाएगी या कम हो जाएगी? कॉमन सेंस का सवाल भाई, आपने क्रिकेट में शॉट मारा, शॉट हवा की डायरेक्शन में चल रहा है, जिस डायरेक्शन में हवा जा रही है उसी डायरेक्शन में बॉल भी जा रही है, तो बॉल की स्पीड बढ़ जाएगी या कम हो जाएगी? बढ़ जाएगी। और अगर आपने शॉट मारा और द बॉल इज मूविंग अगेंस्ट द डायरेक्शन ऑफ द विंड, व्हाट विल हैपन नाउ? कम हो जाएगी। अब जरा गौर से अगली लाइन को पढ़ो। Given that there is a constant wind blowing from Sandyland to White City, जब आप Sandyland से White City जा रहे थे, जिसका distance 450 किलोमीटर है, और जिस एयरक्राफ्ट में आप बैठे हैं, उसकी स्पीड 165 किलोमीटर पर आ रहा है, लेकिन इसी डायरेक्शन में हवा भी चल रही है, तो इसका मतलब अब आपके एयरक्राफ्ट की स्पीड के अंदर सिर्फ एयरक्राफ्ट की स्पीड इंक्लूडेड नहीं होगी, बल्कि एयर की स्पीड भी इंक्लूडेड होगी। ये बात समझ में आई? नहीं, उस डायरेक्शन में जा रहे हैं। देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, ये गौर से पढ़ो। इधर लिखा हुआ है विंड ब्लोइंग फ्रॉम सैंडीलैंड टू व्हाइट सिटी, तो अभी हम सैंडीलैंड से व्हाइट सिटी की तरफ जा रहे हैं, तो इसका मतलब हमारे एयरक्राफ्ट की स्पीड के अंदर एयर की स्पीड भी ऐड हो जाएगी। तो हमने यहाँ पर एक स्पीड ऑफ विंड को हमने कंसिडर कर लिया एक्स के बराबर, मतलब प्लस एक्स। यहाँ तक कोई मसला? ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? बताओ बेटा। तलहा, यूसुफ, नौफल, उमर, शराफत, काजी, आकिब, वेलकम बेटा। थैंक यू कि आपने इज्जत बख्शी और पहली क्लास लेने आ गए मैथ्स आफ्टर अ होल मंथ। बेटा उमर, शराफत, नौफल, यूसुफ, तलहा, ये बात समझ में आई बेटा? जी सर। आगे बढ़ते हैं सर। आ गए। मैं वापस व्हाइट सिटी से सैंडीलैंड की तरफ जा रहा हूं, मतलब अब मेरा काम, मैं अब रिटर्न कर रहा हूं टाइम taken from White City to Sandyland. Formula मेरे पास यही हो जाएगा, distance upon velocity. सही है? Distance अभी भी 450 है, क्योंकि जितना distance जाने में लगा था उतना ही distance आने में लगा होगा, लेकिन अब मेरे aircraft की direction opposite to the speed of the wind है, तो अब ये x add करूंगा या subtract करूंगा? Subtract sir. Very good. बन गई दोनों की इक्वेशन, सैंडीलैंड से व्हाइट सिटी जाने की इक्वेशन भी बन चुकी है, व्हाइट सिटी से सैंडीलैंड जाने की इक्वेशन भी बन चुकी है। मतलब अगर मैं इन दोनों को ऐड कर लूं, मतलब मैं ऐड कर लेता हूं 450 प्लस दिस एंड द टाइम टेकन फॉर द होल जर्नी इज 5.5 आवर्स। अब तुम इसको सॉल्व कर सकते हो विद द हेल्प ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन से सॉल्व कर सकते हो या करके दिखाऊं? तलहा, सर एक स्टेप करिएगा, एक स्टेप करिएगा। एलसीएम लेना है हमने सबसे पहले, हमने सबसे पहले क्या चीज लेनी है? एलसीएम लेना। चलो स्टार्ट करते हैं। एलसीएम लेंगे, हमने 450 को मल्टीप्लाई करवा दिया 165 माइनस एक्स से, नीचे वाले 450 को मल्टीप्लाई करवा दिया 165 प्लस एक्स से, और नीचे हम लोगों ने दोनों डिनोमिनेटर को एक एक बार आपस में मल्टीप्लाई करवा दिया 165 प्लस एक्स और 165 माइनस एक्स, और टोटल वैल्यू मेरे पास बराबर है 5.5 के। ठीक है, अब अब मजीद करूँ या आप सिंप्लीफाई कर लोगे? कैलकुलेटर निकाल लो सारे। और जब तुम नीचे की वैल्यूज को लेकर आओगे तो 165 का होल स्क्वायर बराबर हो जाएगा 272.27225 प्लस एक्स स्क्वायर, और यहाँ माइनस आएगा माइनस एक्स स्क्वायर। इसको सॉल्व कर लो नीचे वाले इक्वेशन को, बस कर लो आंसर। ये सही है, मैंने डायरेक्टली कर लिया। हाँ बोलो सर, ये आपने एक्स स्क्वायर को लिख दिया।
बेटा a प्लस बी a माइनस बी किसके बराबर होता है? आइडेंटिटी याद है अलजेब्रिक आइडेंटिटी, a स्क्वायर a a प्लस बी a माइनस बी किसके बराबर होता है? किसके बराबर? हद हो गई यार, a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर किसके बराबर होता है? बेटा मैं इसको पूरा ही सॉल्व कर देता हूँ। नहीं गलत जवाब, मैं इसको पूरा ही सॉल्व कर देता हूँ, ठीक है? a स्क्वायर माइनस 2ab प्लस b स्क्वायर। नहीं, वो है a माइनस b के होल स्क्वायर की, मैं बात कर रहा हूँ a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर। चलो खैर मसला नहीं है, मैं इसको सॉल्व कर लेता हूँ। 165 को सबसे पहले मल्टीप्लाई कराऊंगा 165 माइनस x से, फिर मैं प्लस x को मल्टीप्लाई करवाऊंगा 165 माइनस x इक्वल्स टू 5.5, ठीक है? फर्दर सिंप्लीफाई करोगे, अब ऊपर वाली वैल्यूज को जल्दी जल्दी सिंप्लीफाई करके मुझे आंसर बताओ। ऊपर वैल्यू तो आ गई 74250 मल्टीप्लाई बाय 2 148500 माइनस 450x प्लस 450x हो गया कैंसिल। यहां तक तो कोई मसला नहीं है, यहां तक तो कोई मसला नहीं है ना कि माइनस 450x और प्लस 450x कैसे कैंसिल हुआ? यस सर, यस सर, यस सर। 74250 को मैंने ऐड कर लिया। अब 165 का स्क्वायर ले लो, क्योंकि 165 मल्टीप्लाई बाय 165 करवाना है। 27225 माइनस 165x प्लस 165x माइनस x स्क्वायर 5.5, सही है? अब प्लस 165x और माइनस 165x कैंसिल हो जाएगा, यहां तक भी कोई मसला नहीं है। यस सर, आगे बढ़ते हैं। 148500, ठीक है, और मेरे पास 27225 माइनस x स्क्वायर, आ गई वही वाली सिचुएशन जो मैंने पहले लिखवाई थी। यस सर, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो। योर आंसर कैन बी रिटन लाइक दिस के जनाब आपके पास सिचुएशन क्या बन चुकी है, एक मिनट रुक जाओ जरा। 148500 इक्वल्स टू 5.5 मल्टीप्लाई बाय 27225 माइनस x स्क्वायर। फर्दर सिंप्लीफाई करोगे 148500 इक्वल्स टू 5.5 को 27225 से मल्टीप्लाई करो 149737.5, ठीक है, माइनस 5.5 x स्क्वायर, सही है? अब जब तुम इसको सिंप्लीफाई करोगे, सारी वैल्यूज को एक तरफ ले जाओगे, तो इक्वेशन क्या बन जाएगी तुम्हारे पास, सॉरी इक्वेशन तुम्हारे पास बन जाएगी 5x स्क्वायर।